रात के 12 बजे अचानक अजीब सी बिजली आसमान में चमकने लगी। ना कोई चेतावनी, ना कोई नियम। आतंक पहले तो हिम्मत करके कमरे में छुप गया, लेकिन यह बिजली साधारण नहीं थी। लाइट्स गुल, फोन का सिग्नल खत्म, यहां तक कि घड़ियां भी रुक गईं। जब वो बाहर आया तो देखा पूरे शहर की गाड़ियां बंद पड़ी हैं, यहां तक कि इंजन तक जल चुके हैं। और तभी जमीन कांपने लगी। सड़क के बीच एक गहरा गड्ढा बना, जिसमें से अजीब दरारें फैल रही थीं, जैसे कुछ बहुत बड़ा बाहर निकलने वाला हो। लोग डरकर भागने लगे, लेकिन कुछ चुगलीबाज लोग अब भी तमाशा देखने खड़े थे। और तभी अचानक गड्ढे से एक खतरनाक परछाई उठ खड़ी हुई।